हेलो मैकेनिक फ्रेंड्स, कैसे आप सब। आशा करता हूँ कि ठीक ठाक होंगे, बढ़िया होंगे। तो मैकेनिक फ्रेंड्स, ये देख सकते हो जैसे कि ये अपना पुराना कावासाकी कैलिबर जो कि काफ़ी पुराना मॉडल है। और फ्रेंड्स, इसमें क्या हुआ, इंजन का काम करवाया था, शायद 1 साल हो चुका होगा। और इसने क्या किया, जो जब इंजन का काम किया था, मतलब सिलेंडर किट नया डलवाया था, ठीक है। और जो इंजन ऑयल है उसको एक बार भी चेंज नहीं किया। जब से काम हुआ तब से ये चल रहा है। और फ्रेंड्स, अभी क्या हुआ, इसके अंदर में जो इंजन ऑयल है वो इतना सा निकला है, ठीक है। और जैसे कि हमने ये सब खोल के रखा है, और ये क्यों खोला है, इसके अंदर से क्या हो रहा था, काफ़ी दिन से ही मतलब एक क्रैंक का आवाज़ आ रहा था, ठीक है। घर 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 करके आवाज़ आ रहा था, ठीक है। मैंने उसी टाइम बताया था कि कस्टमर को इंजन का काम कर लेना। तो काफ़ी दिन हो चुका है, करवाया नहीं, उसी हिसाब से चला ही जा रहा है, ठीक है। तो फिर क्या हुआ, अचानक से मतलब ये गाड़ी बंद ही हो गया। जब हम किक लगा रहे थे, काफ़ी अजीब सा एक इंजन से आवाज़ आ रहा था और स्टार्ट भी नहीं हो रहा। तो फाइनली हमने क्या किया, इंजन ऑयल जब ड्रेन करके देख रहे, तो ये देखिए अंदर से ये सब क्या निकला, देख सकते हो। ये निकला है, এটা বেরিয়েছে তো মনে হচ্ছে, ये निकला है। और दिखाता हूँ आपको, ये देखिए, ये भी निकला है शायद अंदर से। फोकस हो जाए बेटा, ये भी निकला है, ठीक है। तो क्या करते हैं, इसको खोलते हैं, पूरा इंजन खोलते हैं और देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम आया है। और स्टार्ट भी नहीं हो रहा था। वैसे कंप्रेसर तो सही था पर स्टार्ट नहीं हो रहा था, ठीक है। और कस्टमर का कहना था स्टार्ट हो रहा था, भाग नहीं रहा था बिल्कुल भी। और इंजन से काफ़ी अजीब सा आवाज़ आ रहा था। तो फाइनली चलिए क्या करते हैं, इसका खोलते हैं, खोल के देखते हैं क्या क्या डैमेज हुआ है फ्रेंड्स, ठीक है। तो चलिए बने रहिए इस चैनल पे। अगर इस चैनल पे नए हो, इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कर देना फ्रेंड्स। चलिए शुरू करते हैं। तो मैकेनिक फ्रेंड्स, हमने क्या किया, फाइनली जो हेड सिलेंडर है उसको खोल लिया है, ठीक है। जो क्रैंक है, क्रैंक देख पा रहा हूँ, ज़्यादा ये हिल नहीं रहा, मतलब ये जो क्रैंक है ये सही है। पर क्या हो रहा, जो अंदर का बेयरिंग है ना, क्रैंक का बेयरिंग देख सकते हो क्या हालत है, पूरा टूटा हुआ है, ठीक है। इसी वजह से काफ़ी इंजन का आवाज़ आ रहा था, घड़ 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 का। जैसे कि क्रैंक का जो बेयरिंग होता है वो खराब होने पर जैसे आवाज़ आता है, उसी तरीके से आवाज़ आ रहा था, ठीक है। और फ्रेंड्स, मैंने अपने क्लाइंट को काफ़ी बार बताया है कि इसका इंजन का काम करवा लो, मतलब जो साउंडर है इसको ठीक करवा लो, ठीक है। हॉट स्मोक वगैरह नहीं दे रहा था फिलहाल, ठीक है। और देख सकते हो काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। और जो इंजन ऑयल था वो बिल्कुल सूखा हुआ था इसमें, ठीक है। जो कि ये पूरा सूखा हुआ है। और पिस्टन हेड सिलेंडर एक बार दिखा दो, हेड में पूरा सूखा हुआ है। क्लच प्लेट एक बार देख सकते हो, इसके अंदर में एक बूंद भी इंजन ऑयल है ही नहीं था, ठीक है। और टाइम इंजन तो देख ही सकते हो, पूरा सूखा हुआ। और इसके अंदर में जो, अच्छा ये भी खींच चुका होगा, देखो पूरा सूखा हुआ। और ये देखो बबरी जैसा है अंदर में, पूरा सूखा हुआ। और क्रैंक भी जाम है, जो कैम है, कैम भी पूरा जाम है, इसको भी खोल के देखना होगा, ठीक है। तो इंजन ऑयल है ही नहीं था। चलिए इसको पूरा खोलते हैं और क्रैंक देखते हैं क्या हालत हुआ। और खर्चा तो थोड़ा हो ही जाएगा। चलिए और खोलते हैं फ्रेंड्स। तो मैकेनिक फ्रेंड्स, देख सकते हो हमने क्या किया, इंजन फाइनली चेसिस से अलग कर दिया। और ये तो क्या बेयरिंग हम आप लोगों को दिखाई दिया। तो चलिए अब मैं हेड का पार्ट्स दिखा दे हूँ, ठीक है। देखिए पहले अंदर में कितना कार्बन जमा हुआ है, ये देखो, ठीक है। और कैम देखो, कैम जो है, कैम देख सकते हो फ्रेंड्स, मतलब कितना घिस चुका है, देखो। इसी वजह से स्टार्ट नहीं हो रहा था, ठीक है। और देखो कितना हाइट था और कितना हाइट हो चुका है, मतलब ये काफ़ी दिन से ये साउंड क्रिएट कर रहा था। पर कस्टमर ने उतना ध्यान नहीं दिया, चला ही गया, ठीक है। जो कि देख सकते हो मतलब कितना हाई था, क्या हो चुका है। और दोनों रोकर भी पूरी तरीके से ख़राब हो चुका है। जब कैम ख़राब हो गया तो रोकर ख़राब होगा, देख सकते हो। तो ये भी ख़राब हो चुका है। और पिस्टन भी कर देंगे शायद, देखते हैं क्या किया जाता है, खर्चा तो ज़्यादा हो ही जाएगा। तो चलो और खोलते हैं और कस्टमर से फाइनली बात करते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। तो फ्रेंड्स, देख सकते हो हमने क्या किया, पूरी तरीके से असेंबल कर दिया इंजन को। और जितना भी पार्ट्स था, ख़राब पार्ट्स हमने रिप्लेस कर दिया, बिल्कुल नया लगाया और जेन्युइन, ठीक है। और इंजन का जो साउंड है काफ़ी अच्छे तरीके से साउंड आ चुका है अभी, ठीक है। और टेंशन तो देख ही सकते हो, नया लगा दिया हमने। और फ्रेंड्स, इंजन का जो साउंड है वो हम सुना नहीं पाएंगे क्योंकि इसमें बिल्कुल भी पेट्रोल भी है नहीं। और वैसे साउंड बढ़िया से हो चुका है, ठीक है। और इस जो इंजन है, ये इंजन का काफ़ी बढ़िया से साउंड वैसे आता ही है, ठीक है। और फ्रेंड्स, अगर इंजन का फुल वीडियो देखना चाहते हो तो अपना प्लेलिस्ट चेक कर लेना, या तो इन कोने पे आई बटन में मैं दे दूंगा, आप लोग जाके फुल वीडियो देख सकते हो कैलिबर का, ठीक है। वैसे हमने बना के रखा है। तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक कर देना, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कर देना। अगर वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना फ्रेंड्स। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स।